हेलो दोस्तों, मैं हूं नवीन और आप देख रहे हैं टेक्निकल प्लस टेक। आज हम बात करने वाले हैं कि इफेक्ट साउंड कैसे डाउनलोड करते हैं, यानी कि फ़नी साउंड जो है वो कैसे डाउनलोड करते हैं। यानी कि कॉमेडी वीडियो बनाने के लिए या कुछ भी कॉमेडी या कुछ वीडियो बनाने के लिए हमको साउंड इफेक्ट साउंड जो फ़नी साउंड होता है उसका ज़रूरत होता है। तो उसको आज मैं बताऊँगा कि आपको कैसे डाउनलोड करना है। डाउनलोड करना बहुत आसान है दोस्तों। प्लीज़ तो मैं आपको ये जो सुन रहे हैं अभी इफेक्ट साउंड, इसको मैं आपको डाउनलोड करने के लिए बताऊंगा। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो नीचे रेड रंग का बटन आपको दिख रहा होगा, उस पर दबाकर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी मैं नई वीडियो टेक्निकल डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। दोस्तों, अभी जो आपने फ़नी इफेक्ट सुना है उसको डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको क्रोम ब्राउज़र या यूसी ब्राउज़र अपना ओपन करना है। मैं यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र ओपन कर रहा हूँ। तो यहाँ पे टाइप करना है स्लेप साउंड इफेक्ट। यहाँ देख सकते हैं नीचे आ गया स्लेप साउंड इफेक्ट। तो सिंपली इसको सर्च पे क्लिक कर देना है। सर्च पे क्लिक करने के बाद गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन आ रहा है कि स्लिप साउंड इफेक्ट। आपको कौन सा वाला क्लिक करना है वो मैं आपको बता रहा हूँ, आपको किस पे क्लिक करना है। तो दोस्तों ये देख सकते हैं डाउनलोड स्लिप साउंड इफेक्ट पेज 1 पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक कर देना है दोस्तों। और क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ गया है। यहाँ पे बहुत सारा इफेक्ट है। आपको मैं बता रहा हूँ कि कौन कौन सा इफेक्ट है। तो पहले मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे देख सकते हैं कौन सा इफेक्ट है। यहाँ पे स्लिप यानी कि चाटी वाला साउंड है, जो मारता है ना चाटी की आवाज़ है, तो वो सुना रहा हूँ पहले आपको। देख सकते हैं यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो ये बजेगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो साउंड देख सकते हैं ये साउंड बज रहा है। तो गाइस यदि आप और भी इफेक्ट डाउनलोड करना चाहते हैं इससे, तो मैं अब आपको बता रहा हूँ कि आपको करना क्या है। तो गाइस सिंपली क्या करना है, पे क्लिक करना है, ऊपर वाला पे क्लिक कर देना है। तो गाइस उसके बाद क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारा साउंड इफेक्ट आ गया है। ये बिल्कुल फ्री है दोस्तों, ये बिल्कुल फ्री है। और आप यहाँ से फ्री इफेक्ट पर बहुत सारा आ रहा है। एनिमल्स यहाँ पे देख सकते हैं, यानी कि कैसा कैसा साउंड है वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो मैं आपको यहाँ पे सुना दे रहा हूँ इस ये वाला जो इफेक्ट है, और डाउनलोड करके भी बताऊँगा ये कैसे होता है। पहले आप सुन लीजिए क्या क्या इफेक्ट आता है इसमें। देख सकते हैं दोस्तों ऐसा इफेक्ट है। और मैं आपको नीचे वाला भी सुना कर दिखा रहा हूँ। यानी कि बहुत सारा यहाँ से आप जो है इफेक्ट डाउनलोड फ्री में कर लीजिएगा दोस्तों। देख सकते हैं ये वाला ऐसा इफेक्ट है, और आपने जो सुना था वो वाला वैसा था। मतलब यानी कि यहाँ पे 50-100 से भी ज़्यादा इफेक्ट हो जाए। और यहाँ पे क्लिक कीजिएगा तो और दूसरा इफेक्ट आएगा। देख सकते हैं यहाँ पे सर्च हो रहा, तो देख सकते हैं दोस्तों बहुत सारा इफेक्ट आ गया। बहुत फनी है बहुत। यानी कि अब आपको दूसरा यदि करना है डाउनलोड, तो यहाँ डूर यानी दरवाज़ा वाला मैं आपको इफेक्ट जो है वो आपको अभी बताऊंगा कि ये कैसे होता है। तो देख सकते हैं ये रहा डूर वाला साउंड। यहाँ पे देख सकते, तो दोस्तों देख सकते हैं ये दरवाज़ा वाला साउंड था। और इसको आपको डाउनलोड करने के लिए क्या करना है, तो मैं यहाँ पे दूसरा एनिमल्स वाला डाउनलोड करके बता रहा हूँ। तो गाइस सिंपली आपको इसको डाउनलोड करने के लिए क्या करना, बहुत सारा इफेक्ट यहाँ पे यानी कि 100 से भी ज़्यादा है दोस्तों। इसमें देख सकते हैं इसमें ही इतना है, और इधर कीजिएगा तो यहाँ 18 तक आएगा। और इसको डाउनलोड करने के लिए सिंपली आपको डाउनलोड पे क्लिक कर देना है, ऊपर वाले पे क्लिक करना है दोस्तों। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं सामने आपके सामने ऐसा इंटरफेस ये बजने लगेगा, खुद ब खुद ये चलने लगा। उसके बाद यहाँ पे 3 डॉट पे क्लिक करके डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, सिंपली डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। 3 डॉट पे क्लिक करके डाउनलोड पे डाउनलोडिंग मेरा हो गया दोस्तों। आप देख सकते हैं कि मेरा जो ये है डाउनलोडिंग हो गया। मैं आपको ओपन करके भी बता रहा हूँ। मैं इसको सुना के देख सकते हैं ये रहा मेरा डाउनलोड होकर ये इफेक्ट यहाँ पे आ गया है। तो गाइज इस तरह से आप अपने फ़नी वीडियो के लिए फ़नी इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। यानी कि 100 से भी ज़्यादा इफेक्ट यहाँ पे आपको मिलेगा। तो गाइज वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी मैं ऐसा वीडियो आप अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको उसी वक्त मिल जाएगा और आप वीडियो को उसी वक्त देख सकते हैं।